क्या आपने कभी गौर किया है कि उंगलियां चिटकाने पर चटक सा साउंड क्यों आता है? जब हम अपनी उंगलियां स्ट्रेच करते हैं तो जॉइंट का स्पेस बढ़ जाता है और अंदर स्पेस में होता है साइनोवियल फ्लूइड जिसमें होती है गैसेस प्रेजेंट। तो जब हम प्रेशर क्रिएट करते हैं तो गैस बबल्स कोलैप्स होते हैं और पॉपिंग साउंड्स आती है। ऐसे ही साइंटिफिक रीजंस जानने के लिए प्लीज चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए।